गुड मॉर्निंग फ्रॉम केरला के खूबसूरत राजकुमारी विलेज से। आज की सुबह शुरू हो रही है नेचर के बीच बसी एक बहुत ही पीसफुल और ब्यूटीफुल स्टे से। मैं हूँ स्पाइस ट्री रिसोर्ट में। यहाँ के रूम इतने बड़े हैं, इतने स्पेशियस हैं और यही रूम से ही आपको नेचर के सारे नज़ारे भी मिलते हैं। सुबह उठते ही पहाड़ों, हरियाली और फ्रेश हवा के साथ दिन की शुरुआत करना अपने आप में एक अलग एक्सपीरियंस है। मॉर्निंग रूटीन की शुरुआत होती है ब्रश और फेस वॉश के साथ। उसके बाद हम सीधा डाइनिंग एरिया की तरफ निकल चलते हैं। डाइनिंग एरिया भी नेचर के बीच बना हुआ है, जहाँ पर ब्रेकफास्ट की शुरुआत होती है ल्यूक वार्म जीरा वाटर से। बाकी बातें अगली वीडियो में। बाय बाय।